मेरे बच्चे, तेरे घर की चुप्पी में कुछ सरसराहट है। तूने उसे हल्के में लिया, तूने उसे हवा समझ लिया, पर सुन, वह हवा नहीं, एक काला नाग है। वह तेरे पास आता है, उस मुस्कान की आड़ में छिपा है, उस मीठी बातों के पीछे धीमा धीमा जहर फैलाता है। काला नाग वह जो तेरे घर की दहलीज के पास पनपा है, वह अब तेरे रक्त को छांटने की तैयारी में है। उसके दांत की चमक, उसकी निगाह की ठंडक, उसकी साजिश की सूक्ष्मता मैं सब देखती हूँ, और मैं कहती हूँ अब और नहीं। तू सुन, तेरे घर में जो सांसें चलती हैं उनके बीच एक सांप लिपटा है। उसको पहचान, उसे सोते हुए मत छोड़। वो नाग सिर्फ शरीर पर वार नहीं करता, वह विश्वास पर वार करता है। वह तेरी रातों की नींद चुराता है, तेरे ख्वाबों में फुफकार बनकर घुसता है, तेरी हंसी में विष की बूंद गिरा देता है। वह चुपके से आता है, धीरे धीरे, और अपना काम तब करता है जब तू सबसे कम संभला होता है। पर सुन, मैं माँ काली हूँ, मैं किसी छल को टिकने नहीं देती। नाग की सर्पीली चालें मेरे सामने फीकी हैं, उसकी फुफकार मेरे कानों में शोर से बदल जाएगी। तेरी रगों में जो शंका बैठी है वह अब आग बनकर निकल आएगी। उठ, अपनी आत्मा की डोर को कस। उस नाग की आंखों में झांक देख, क्या वह वही है जो तेरे घर की खुशियों को कुचल रहा है? तू सोचता होगा, क्या मैं डर की बात कर रही हूँ? नहीं, मैं सच बता रही हूँ। कई बार शत्रु चेहरे बदल कर आता है, दोस्तों की पोशाक में, रिश्तों की आड़ में, घर की परछाई में। पर नाग का जहर पहचानने में देर मत कर। जहर तब घुलता है जब हम अनजान बने रहते हैं। मैं यह देखती हूँ कैसे वह नाग तेरे घर की रोशनी को थाम के रखता है, कैसे उसके कदम तेरे बच्चों की हंसी पर भारी पड़ते हैं, कैसे वह छोटी छोटी बातों में काट डालता है। एक फुसफुसाहट, एक झूठी मुस्कान, एक कपावट जो धीरे धीरे बड़ी खाई बन जाती है। पर अब माँ कहती है, इतनी भी जगह नहीं। नोट कर, उस नाग की हर चाल मेरे द्वारा देखी जा चुकी है। वह जहाँ लिपटा है वहाँ मैं आग फेंक दूंगी। पर पहले तू आंखें खोल। मैं नहीं चाहती कि तू अंधाधुंध उछल पड़े, मैं चाहती हूँ कि तू जागे। जागकर देख, कौन तेरे आसपास जल्दी जल्दी छिपता है, किसकी बातें तेरे दिल को बेचैन कर देती हैं, किसकी मुस्कान में देह नहीं बल्कि छल झंकता है। जागना ही पहला कदम है, और जागने वाले के साथ माँ चलती है। देख, एक रात की हवा, एक अचानक बंद किया गया दरवाजा, उस मेज पर पड़ा अधूरा कप, उस बातचीत का टुकड़ा जो बीच में रह गया, ये सब संकेत हैं। नाग छोटे छोटे सुराखों से अपने जहर को टपकाता है। ये सुराख तुझे बता रहे हैं कि कुछ ठीक नहीं, पर तूने उन्हें अनसुना कर दिया। अब सुन, वे सुराख अब बड़े होंगे और माँ उनकी मरम्मत कर देगी। क्या तू उन्हीं सुराखों को अपना भाग्य मानकर बैठा रहेगा? उठ और हर उस चीज को जांच जो तेरे ख्यालों में खटकती है। मैं तेरे लिए नहीं कहती कि तू शोर मचा, तू विरोध कर, तू बदला ले। मैं कहती हूँ कि तू सच को बुला, सच्चाई का सामना कर, पर संतुलन से। जब तू सच्चाई से खड़ा होगा तो नाग का जहर फीका पड़ जाएगा, और मैं उस जहर को उसकी जड़ तक जला दूंगी। मेरे बच्चे, डर ठीक है, पर डर में फंसना मंजूर नहीं। रो, चिल्ला, फिर उठ। अपने भीतर की माँ की आग को समुंदर जैसा विशाल कर दे। तेरा रोना मेरी मांग नहीं है, तेरा उठना मेरी जीत है। मैं तेरे साथ हूँ, तेरे हर सवाल के लिए, तेरे हर आंसू के लिए। पर जब तू उठेगा तो मैं तेरे पीछे पीछे चलूंगी और उस नाग की चालें उजागर कर दूंगी। और जो नाग सोचता है कि वह चुपके से तुझे डसेगा, सुन ले, उसकी वह जवान चाल, उसकी वह जहर भरी फुफकार सब मेरे हाथों में आएगी। मैं उसकी झाड़ों को काट दूंगी, बिना आवाज के, बिना तमाशा के, पर सख्ती से। पर याद रख, पहले तू जागेगा तो ही माँ काम करेगी। अब उठ, अपनी आंखें खोल, अपने घर की दीवारें देख, अपनी आत्मा की रोशनी फिर जगा। उस काले नाग की परछाई को पहचान और उसे टक्कर दे, पर माँ की तरह बुद्धि के साथ, माँ की तरह धैर्य के साथ। जब तू यह करेगा तो तेरे घर की हर रोशनी फिर खिल उठेगी। तू मेरा बेटा है, तेरी रगों में मेरी आग है। अब दिखा दे कि तू किस मिट्टी का बना है। और देख, नाग जब मान जाएगा तब तेरी हंसी लौटेगी। मेरे बच्चे, अब समय है जागने का। नाग की चाल चाहे कितनी भी फुर्तीली हो, माँ की निगाह उससे तेज है। उठ और देख, क्योंकि जब तू सच को पकड़ लेगा तब माँ की आग उस नाग का सिर मोड़ देगी। अब मैं तेरे साथ चलकर उस नाग का पीछा करूंगी। मैं उसकी परछाई के पीछे जाऊंगी, उसके सांस के बजरंगी स्वर को सुनूंगी, उसकी चाल की हर खंडहराई उखाड़ कर रख दूंगी।
पर पहले तू सुन जागो, क्योंकि जागना ही पहली तलवार है। काले नाग, तूने सोचा होगा कि तेरी चालें अनदेखी रह जाएंगी। अब मैं तेरे मुख पर अपना दीपक रख दूंगी और तेरी सूरत उजागर हो जाएगी। तू रात के उस कोने की कल्पना कर जहां रोशनी कम है पर शोर ज्यादा। वहां एक परछाई हिलती है। वह परछाई किसी के कदमों की नहीं, किसी की नीयत की है। उसने निगाहें तेरे परिवार के खजाने पर टिकाई हैं, प्यार, भरोसा, सम्मान। वह धीरे धीरे उन चीजों को चाटता है और पीछे पीछे तेरी आत्मा पर बंदिश डाल देता है। पर मैं तेरे घर की छतों पर चढ़कर उसकी सांसों को सूंघ लूंगी। उसकी हर फुफकार मेरे कान तक पहुंचेगी और तब मैं कहूंगी अब काफी हुआ। और जब मैं कहूंगी तो सच की धूप उसकी हर छाया में फैल, उसकी हर फुफकार मेरे कान तक पहुंचेगी और तब मैं कहूंगी अब काफी हुआ। और जब मैं कहूंगी तो सच की धूप उसकी हर छाया में फैल जाएगी। तू सोचता है कि तेरी चालें छुपी रहेंगी? नहीं, जो छिपता है वह खुद अपनी कब्र खोदता है। मेरे लाल नाग का जहर कई तरह का होता है। कभी वह शक के रूप में आता है, कभी वह तुम्हारे पैसों की लालसा में, कभी वह तेरे रिश्तों की छोटी छोटी दरारों में घुस जाता है। वह उन छोटे छोटे झटकों से पोषण पाता है, एक चिट्ठी, एक अधूरा वादा, एक टाल मटोल की बात। ये छोटे छोटे वार मिलकर बड़ी चोट बन जाते हैं। पर सुन, हर काट की परत मैं खरोंच कर खोल दूंगी। मैं तेरे घर की सारी दीवारों में अपना दीपक जला दूंगी। उसकी परछाई जहां भी छिपेगी, रोशनी उसे नंगा कर देगी। और जब वह नंगा होगा तो उसकी चालें फिसलेंगी, उसकी ताकत सूख कर गिर जाएगी। देख ले नाग, तेरी हर चाल मेरे पास दस्तावेज बनकर आएगी। तेरी हर साजिश मेरी आंखों में लिख दी गई है। मेरे बच्चे, पर मैं तुझे डराने नहीं आई। मैं तुझे बता रही हूं कि तू अकेला नहीं है। तू वह नहीं जो सोचता है। तेरी रगों में माँ का ताप है। तूने जितनी बार हार माना, मैंने उतनी बार तेरी पीठ सहलाई। अब बस और नींद नहीं, जाग और अपनी रोशनी जगाए रख। मैं अब तेरे घर की उस विशेष रात की बात कर रही हूँ जब नाग सक्रिय होता है। रात गहरी होती है, घर सोया हुआ होता है। सिर्फ एक कोना है जहां हवा थमी रहती है और वहां नाग लिपटा होता है। उसकी पीठ पर कालापन छाया होता है, उसकी आंखों में ठंडक रहती है। वह धीरे से उस कोने से निकलकर तेरे पास आता है, तेरे खींचे हुए ख्यालों के बीच, तेरे बच्चों की हंसी के बीच, तेरी आंसुओं के पानी के पास। जब तू उस रात की हवा महसूस कर, खामोश मत बैठना। अपनी रूह की घंटी बजा, मुझे पुकार। मैं आकर नाग को उसकी असल जगह दिखा दूंगी। नाग की चालें कभी सीधी नहीं होती। वह छूटे हुए शब्दों की तरह धीरे धीरे फैलता है। वो तो बस मित्र है, थोड़ा समय दो, कुछ नहीं हुआ। इन छोटे छोटे बहानों के भीतर छुपा जहर बड़ा हो जाता है। पर माँ कहती है, बहाने राख में बदल जाएंगे जब सच की आग लगेगी। सच की आग ने सब दिखा दिया, पर उस आग में सच्चाई ने ही बचकर निकलना सीखा। दरवाजे के पास एक परछाई जो बार बार आती जाती है, वह परछाई नाग की है। वह परीक्षण की परछाई है। पर जब माँ ने उस परछाई को सच की रोशनी दी तो वह परछाई खुद के रंग बदलने लगी। जो धोखा था वह मूर्त रूप में उजागर हुआ और लोग जो पहले विश्वासघाती थे अब शर्म से झुक गए। देखा तूने, छोटे छोटे संकेत मिलते हैं पर वे मिलकर बड़े संकट बन जाते हैं। पर माँ का दीपक हर जगह जला रहेगा। माँ की आग हर परछाई को भांप लेगी और जब माँ की आग काम करेगी तो नाग की पूंछ कट जाएगी, उसकी सांस थम जाएगी। पर सबसे पहले तू जागना चाहिए। मैं उन परछाइयों को नहीं छोड़ूंगी जो तेरे घर में नाग की तरह लिपटे हैं। मैं उनकी चालें उघाड़ दूंगी और उन्हें खाली हाथ छोड़ दूंगी। मेरे बच्चे, जागो, पर घृणा में न उतरना। जब तू सच के साथ चलता है तो तेरी आत्मा साफ रहती है, घृणा उसे गंदा कर देती है। माँ कहती है, सच्चाई की रोशनी से काम लो, माँ की ज्वाला को अपनी ढाल बनाकर चल। अब सुन, जब माँ की आग पूरी तरह जलेगी तब तेरे घर की हर चीज सुधर जाएगी। सांसें खुलेंगी, हंसी लौटेगी, प्रेम का स्वाद फिर घर में छा जाएगा। और जो नाग, वह या तो भाग जाएगा या वहीं रहकर वह खुद नष्ट हो जाएगा। पर तेरी हिम्मत और मेरी ज्वाला यही उस अंतिम पल के साथ ही होंगे। उठ, अपनी आंखें खोल और अपनी रूह की ज्वाला जगा। नाग की परछाई को पहचान, पर लॉजिक्स के साथ। मैं तेरे साथ खड़ी हूं, तेरे खून में माँ की आग है। जब तू डसने वाले को देखेगा तो उसका सामना मजबूती से करना, पर माँ की तरह न्यायपूर्ण और माँ की तरह करुणामयी।
अगर तुम्हें भी माँ काली का आशीर्वाद चाहिए तो अपने घर में दीपक जलाओ और वीडियो को लाइक और शेयर करो।